installation area. Adhesive size of non-skid pad to form. It is most effective to install non-skid pads under front landings. If necessary, place pads under backlights instead. Installing the dryer. Installing gas dryer. Review the inner manual before installing and using the dryer. Follow the manual's guidelines to choose a proper location for the dryer and adjust the venting as needed. The single most important factor in dryer performance is the exhaust system, so make sure the existing ductwork is clean for installation. To ensure optimal drying performance, चलिए आपको दिखाते हैं ऊपर इसमें सबसे पहले टॉप बटन दबाएं तो मशीन पे पक्का आ गया। हम इसे चाइल्ड करना है, देखिए लॉक नहीं है, इस सारे बटन फंक्शन इसमें काम कर रहा है जैसे नॉर्मल एयर वॉश, टूथ वॉश, टची केयर, उसके बाद है हमारा जेटल केयर, उसके बाद है डाउनलोड केयर। तो ये हमारा फंक्शन सब ये नॉर्मल पे आकर प्रोग्राम कर सकते हैं। एयर वॉश और स्पिन सेकंड दबाना होता है। एक वॉश और स्पिन डाउन सेकंड साथ में दबा के रखेंगे तो ये एक का साउंड है और ये हमारा सील लिखा हुआ स्पिन आ गया। इसका मतलब है ये चाइल्ड लॉक मशीन हो चुका है। देखिए कोई बटन दबाएंगे कोई बटन हाथ में काम नहीं कर रहा है, स्टार्ट बटन भी काम नहीं कर रहा है, लेकिन सिर्फ इसमें पावर ऑफ हो सकता है। पावर ऑफ करेंगे तो पावर ऑफ हो जाएगा, पावर ऑन करेंगे तो पावर ऑन हो जाएगा, लेकिन और कोई भी बटन काम नहीं करेगा। इसमें इस चाइल्ड लॉक को डीएक्टिवेट करेंगे तो डीएक्टिवेट करने के लिए एयर वॉश और इसे आपको रखना हो एयर की वॉश और स्पिन इसे दोनों को दबा कर सकते हो। देखा है कोई भी कंपनी मुझे एयर वॉश ले काम करना वर्किंग स्टार्ट हो। नॉर्मल बटन को 3 सेकंड होल्ड करके रखेंगे। 1 2 3 देखिए डिस्प्ले में काउंट होता है, उसके बाद डिस्प्ले पे हिट लिखा हुआ आता है। थैंक यू। Provides this noise foundation and saves money by using eligibility. This mode allows colors, dark shirts, tricks, etc. and lines all button. You can adjust the temperature from cold to 60 degrees Celsius. कितना किलो? 5। Then you can